Good morning and Jai Hind students. Children, in the last class we have discussed, we have completed the mutation in fact. That is the chromosomal mutation, autosomal and sex chromosomal mutation and then gene mutation. Today, we have to discuss about sex determination. So many kind of sex determination we have to study, like sex determination in human being, sex determination in Drosophila, sex determination in honeybee, and sex determination in birds. Then after students, we shall discuss about chromosomal theory of inheritance as well as linkage and recombination. So first of all, come to sex determination. First of all, we have to discuss about sex determination in human being, yani human sex determination. As you know children, that we are diploid, our body is diploid having two set of chromosomes, okay. Bolte hum log n plus n is equal to 2n, means 23 from mother, 23 chromosomes from father, mother and 23 chromosomes from father, and combined to form 23 pairs, that is 46 chromosomes, 23 pairs. Hum log 46 na bolkar hum log kya bolte hain, 23 pairs. तो 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स हमारे जीनोम में होते हैं, और जिसमें से 22 पेयर्स ऑटोसोम है. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू 22 पेयर्स फ्रॉम फर्स्ट टू 22 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स आर ऑटोसोम्स आर सोमेटिक क्रोमोसोम्स, क्योंकि वह सोमेटिक चीजों को निर्धारित करते हैं. होने वाले आप स्प्रिंग्स के हाथ पैर आंख नाक कान मुंह बॉडी या दैहिक चीजों को निर्धारित करते हैं, इसीलिए उनको कहा जाता है सोमेटिक क्रोमोसोम. जबकि 23वां जोड़ा जो बच्चों है, दैट इज सेक्स क्रोमोसोम, 23rd पेयर, दैट इज सेक्स क्रोमोसोम. तो हम लोग चलते हैं, पहले डिस्कस करते हैं ह्यूमन सेक्स डिटरमिनेशन. ओके चिल्ड्रन, फादर हैज एक्स वाई एंड मदर हैज एक्स एक्स क्रोमोसोम्स एज अ सेक्स क्रोमोसोम. इन फैक्ट दीज आर सेक्स क्रोमोसोम्स. एक्स वाई मींस फादर, XX means mother. आसानी से इस डायग्राम को समझने के लिए हम लोग एक क्रोमोसोम्स को दोनों क्रोमोसोम्स के साथ में मिलाएंगे, जिससे कहीं कोई गलती भी ना हो और आसानी से हम लोग हर तरीके के परसेंटेज ऑफ चांसेस और इस तरीके की ग्राफ को आसानी से बना सके बच्चों. तो X ये इसके साथ में मिला दिया X X डॉटर, देख रहे हैं आप फीमेल, तो X इज वन क्या हो गया डॉटर. इसी एक्स को इस एक्स के साथ मिलाया एक्स एक्स डॉटर, ये वाई इस एक्स के साथ एक्स वाई सन, और ये वाई इस एक्स के साथ एक्स वाई सन. हियर यू आर सीइंग चिल्ड्रेन दैट मदर ऑलवेज कंट्रीब्यूट्स एक्स क्रोमोसोम एंड सेक्स इज डिटरमाइंड बाई फादर, बिकॉज फादर इज हेट्रोजाइगस. ध्यान दीजिएगा, father is heterozygous having two type of sex chromosome x and y, and mother is homozygous. See here, mother is homozygous xx, always contributing x chromosome. In the case of daughter as well as in the case of son, mother always contributes x chromosome. If father contributes x chromosome, then daughter will be formed, and when father contributes y chromosome, then son will be formed. So father in human being, father is responsible for the sex of child, okay, sex of offspring, because father is heterozygous. So heterozygosity yahan pe kiski hai, male ki. Dhyan dijiyega, human being mein heterozygosity kiski aayegi, male ki ya father ki, kyunki father is responsible for the sex of child, because mother always contributes X chromosome, because the sex chromosome pair is XX in mother, in female, and in males, in father, the sex chromosome is XY. So if father contributes X chromosome, then daughter will be formed, and when father contributes Y chromosome, then son will be formed. It means in the case of human being, males show heterozygosity and females show homozygosity. Okay children, now discuss about the sex determination of honeybees. Sex determination in honeybee.
children, in honeybee, sex determination is quite different. Because in the hive of honeybee, there are three kinds of honeybees present. One is queen, female. Female is basically queen. Okay? तो यहाँ पर हनीबी के केस में भी जो है मेल्स में हेट्रोजाइगोस्टी होती है, लेकिन यहाँ पर एक्स वाई नहीं, एक्स एक्स नहीं, बल्कि जेड डब्ल्यू सेक्स डिटर्मिनेशन का टाइप होता है, जेड डब्ल्यू टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन होता है, लेकिन मेल हेट्रोजाइगस होते हैं। ध्यान से समझिएगा, हनीबी के केस में जो क्वीन हनीबी है दैट इज जेड जेड, ये फीमेल है, हैविंग 32 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। ध्यान दीजिएगा, 32 जैसे हमारे अंदर 23, ऐसे यहाँ पर 32, 32 मीन 16 पेयर्स, इन फैक्ट 16 पेयर्स आर यू कैन से 32, 16 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स व्हिच वी कैन 30 वी कैन से 32। यहाँ पर क्वीन के पास 16 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स है जिसको आप बोल रहे हैं 32। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो फीमेल गैमेट बनेगा, एक एक दैट इज फीमेल गैमेट will be containing how many chromosomes? Automatically 16, because gametogenesis involves meiotic cell division, that is reductional, in which the number of chromosomes becomes half. Okay? या यहाँ पर chromosomes के number half हो जाते हैं जो है gametogenesis के समय में, तो देख रहे हैं यहाँ पर 16 chromosomes हो जाएंगे। अगर male का gamete है, ये combines होगा male gamete से, यह भी 16 है, और जिसकी वजह से 32 बन जाएंगे। अगर यह जेड जेड बना तो क्वीन, और अगर जेड डब्ल्यू बना तो ड्रोन। ध्यान दीजिएगा, अगर जेड डब्ल्यू बना तो ड्रोन, तो ये क्वीन हो गया। दूसरा केस ड्रोन का, ड्रोन भी 32 है, तो गैमेट यहाँ पर बना है 16। ध्यान से देखिए, ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पर ह्यूमन बीइंग के तरीके से नहीं, एक्स वाई या एक्स एक्स नहीं, बल्कि जेड डब्ल्यू सेक्स डिटर्मिनेशन का टाइप है, और यहाँ पर क्वीन यानी फीमेल जो है उसके गैमेट 16 और मेल का गैमेट 16, और दोनों मिलने के बाद अगर ये जेड जेड बनता है तो फीमेल क्वीन बन जाएगी, और जेड डब्ल्यू बनता है तो ड्रोन मेल बन जाएगा। मेल को किंग ना बोल के ड्रोन इसलिए बोलते हैं बच्चों, क्योंकि मेल यहाँ पर फर्टिलाइज करने के बाद यूजुअली मर जाते हैं। मेल्स यूजुअली डाई आफ्टर द फर्टिलाइजेशन, दैट्स व्हाई दे आर नॉट सेड टू बी एज किंग, दे आर सेड टू बी एज ड्रोन, एंड द होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द हाइव इज जस्ट ऑक्युपाइंग बाय फीमेल्स, दैट्स व्हाई फीमेल हनीबी इज सेड टू बी एज क्वीन। अब जरा एक खास बात को देखिएगा, यहाँ पर हनी बी के अंदर एक स्पेशल फेनोमेना है बच्चों, दैट इज वेल नोन एज पार्थिनोजेनेसिस। ओके, पार्थिनोजेनेसिस इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट पार्थिनोजेनेसिस, इन विच द क्वीन हनी बी, क्वीन हनी बी 32 क्रोमोसोम्स producing egg cell having 16 chromosomes, and parthenogenesis, partheno means virgin and genesis means birth, यानी यहाँ पर बच्चों parthenogenesis हो जाता है, virgin birth हो जाता है, और without fertilization, parthenogenesis is the process of offspring without fertilization, and eggs are female gametes directly developed into young ones. और यहाँ पर जो एक सेल है यह डायरेक्टली यंग वंस में डेवलप कर जाएगा, विच विल बी वर्कर्स एंड हैविंग हाउ मेनी क्रोमोसोम्स 16, बिकॉज वर्कर्स आर फॉर्म्ड हियर बाय द प्रोसेस ऑफ पार्थिनोजेनेसिस। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्वीन जो हनी भी है, फीमेल जो हनी भी है, उसके पास 32 क्रोमोसोम्स, 16 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स, एंड बाय द प्रोसेस ऑफ गैमेटोजेनेसिस इट प्रोड्यूसेस एक सेल हैविंग 16 क्रोमोसोम्स। ओके, एंड विदाउट एनी काइंड ऑफ फर्टिलाइजेशन दीज एग सेल्स आर डेवलप्ड इनटू यंग वंस व्हिच विल बी वर्कर्स हैविंग ओनली 16 क्रोमोसोम्स, एंड दैट्स व्हाई वर्कर्स आर स्टेराइल इन नेचर। वर्कर्स आर नॉट फर्टाइल इन नेचर, वर्कर्स आर स्टेराइल इन नेचर, देयर वर्क इज टू बिल्ड द नेस्ट हाइव, इन फैक्ट टू बिल्ड द हाइव एज वेल एज टू सर्च द फूड मटेरियल दैट इज द नेक्टर ऑफ फ्लावर। फर्टिलिटी का काम नहीं है उनका, जो वर्कर्स है, ध्यान दीजिएगा, जो हाइव के अंदर वर्कर्स है उनका काम है हाइव को मेंटेन करना, और एज वेल एज आसपास के इलाकों से फ्लावर्स के नेक्टर का तलाश करना, सर्च करना, और नेक्टर को कलेक्ट करके हाइव तक ले आना, बिकॉज दे हैव ओनली 16 क्रोमोसोम्स,
they are formed by the process of parthenogenesis. इनका फॉर्मेशन पार्थिनोजेनेसिस से हुआ है और न कि फर्टिलाइजेशन से. इसीलिए जो 16 क्रोमोसोम्स थे एक सेल में, वही 16 क्रोमोसोम्स यहां वर्कर्स के अंदर भी रहेंगे. सो चिल्ड्रन, इन दिस वे वी हैव डिस्कस्ड सेक्स डिटरमिनेशन इन ह्यूमन बीइंग एंड सेक्स डिटरमिनेशन इन हनीबी. नाउ कम टू डिस्कस सेक्स डिटरमिनेशन ऑफ ड्रोसोफिला. एज यू नो वेरी वेल दैट ड्रोसोफिला इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर the study of genetics. I have already told you that Drosophila has contrast character in female and males. Okay, yellow bodied white eyed and brown bodied red eyed. So contrast characters, Drosophila can be easily cultured inside the laboratory. It has very short life span of about 2 weeks only, and Drosophila produces large number of offsprings, and it is easily cultured. These are the reasons for the selection of Drosophila for the experiment of genetics. So now we shall discuss about the sex determination in Drosophila, that is fruit fly. Children, Drosophila follows the same sex determination as in human beings. Here in Drosophila, females are homozygous whereas males are heterozygous. Females are homozygous whereas males are heterozygous. It means males are heterozygous, so males are responsible for the determination of sex of offspring. So the sex determination of Drosophila is equivalent to sex determination of human being. So in this way we have discussed the sex determination of human being Drosophila and honeybee. Now come and see what is the difference between the sex determination of birds in comparison to these three. Sex determination of birds. Okay, children, in birds the idea is totally different. The idea of sex determination is totally different. In birds the female shows heterozygosity. ध्यान दीजिएगा, birds के केस में female heterozygosity show करते हैं और जबकि male homozygosity. ZW वाला configuration रहेगा यहां पर भी, लेकिन देखिएगा ध्यान से, birds के केस में female जो है heterozygous. ध्यान दीजिए, females are heterozygous in the case of bird and males are homozygous. Children, please see here, females are heterozygous but males are homozygous here, and that's why here in the case of birds the sex is determined by female. See how here the Z combines with Z male, here Z combines with Z it will also male, W combines with ZW female, and W combines with ZW female. यहां पर देख रहे हैं बच्चों कि जब फीमेल बर्ड Z कंट्रीब्यूट करेगी तब यहां पर जो है ZZ यानी मेल्स का फॉर्मेशन होगा, और फीमेल बर्ड जब W कंट्रीब्यूट करेगी, मदर बर्ड जब W कंट्रीब्यूट करेगी क्रोमोसोम, तब ZW का फॉर्मेशन होगा यानी फीमेल का फॉर्मेशन होगा. इससे आपको पता चल रहा है कि यहां पर जो सेक्स को डिटरमाइन कर रहा है वह मेल नहीं बल्कि फीमेल है. तो सेक्स डिटरमिनेशन ऑफ बर्ड्स इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम सेक्स डिटरमिनेशन ऑफ ह्यूमन बीइंग और सेक्स डिटरमिनेशन ऑफ ड्रोसोफिला और सेक्स डिटरमिनेशन ऑफ हनी बी. इन हनी बी वी हैव सीन अ स्पेशल प्रोसेस व्हिच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चैप्टर आल्सो, दैट इज द पार्थिनोजेनेसिस. पार्थिनोजेनेसिस इज अ काइंड ऑफ वर्जिन बर्थ in which female gamete develops into new offsprings without any kind of fertilization. Okay children, so in this way we have concluded the sex determination of honeybee, Drosophila, birds as well as human being. Now come to the another important topic of genetics, that is chromosomal theory of inheritance.
क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड एग्जाम चिल्ड्रेन. इट बिलोंग्स टू सेक्शन सी. इट इज अ 3 मार्क्स क्वेश्चन. दैट इज क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. ओके. इट वॉज प्रपोज्ड बाई सटन एंड बावेरी. ध्यान दीजिएगा, सटन एंड बावेरी इन 1902. ध्यान से देखिए बच्चों, हर साल 1900 वाले डेकेड में हर साल आपको कुछ न कुछ इन्वेंशन रिकॉग्निशन दिखाई दे रहा है जेनेटिक्स से रिलेटेड. 1900 में आपने देखा जीन्स की खोज जोहेंसन एंड जोहेंसन, क्रोमोजोम्स की खोज वाल्डेयर, सेल डिविजन की खोज डब्ल्यू फ्लेमिंग और मेंडलिज्म रीडिस्कवर्ड हुआ ह्यूगो डिब्रीज, शेर मार्क और कार्ल कोरेंस ने किया. 1901 में आपने देखा ह्यूगो डिब्रीज ने म्यूटेशन की खोज किया ओइनोथेरा लेमार्कियाना के ऊपर. और 1902 में आपने देखा टीएच मार्टन ने जीन म्यूटेशन की खोज किया ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर के ऊपर. और अब आप देख रहे हैं बच्चों 1902 में ही सटन एंड बावेरी, वेरी फेमस नेम्स इन द फील्ड ऑफ जेनेटिक्स, सटन एंड बावेरी. सटन एंड बावेरी जस्ट प्रपोज्ड द क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. बेसिकली चिल्ड्रेन, सटन एंड बावेरी दे यूनाइटेड द नॉलेज ऑफ सेग्रीगेशन ऑफ क्रोमोजोम्स विद मेंडेलियन प्रिंसिपल एंड प्रपोज्ड क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. सटन एंड बावेरी दे यूनाइटेड, ध्यान दीजिएगा बच्चों, दे यूनाइटेड द नॉलेज ऑफ क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन. ध्यान दीजिएगा, नॉलेज ऑफ क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन, क्रोमोजोम्स के सेग्रीगेट होने के तरीके को, नॉलेज ऑफ क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन विथ मेंडेलियन प्रिंसिपल. मेंडेलियन प्रिंसिपल. चिल्ड्रेन, इन द अर्लियर क्लासेस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द मेंडेलियन प्रिंसिपल्स, मेंडल्स लॉ व्हिच आर लॉ ऑफ डोमिनेंस, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन एंड लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असाइनमेंट. हियर यू आर सीइंग दैट सटन एंड बावेरी, ध्यान दीजिएगा, सटन एंड बावेरी इन 1902 दे यूनाइटेड द नॉलेज ऑफ क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन विद द मेंडेलियन प्रिंसिपल. इन्होंने मेंडेलियन प्रिंसिपल के साथ में क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन को जोड़ के प्रपोज किया क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. इट मींस सटन एंड बावेरी इन 1902 यूनाइटेड द नॉलेज ऑफ क्रोमोजोमल सेग्रीगेशन विद मेंडेलियन प्रिंसिपल एंड प्रपोज्ड क्रोमोजोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. अकॉर्डिंग टू सटन एंड बावेरी द हेरिडिटरी कैरेक्टर्स आर रिमेन्स विद द स्पर्म एंड ओवम विच आर द गैमेट्स. यू नो वेरी वेल मेल गैमेट इज स्पर्म एंड फीमेल गैमेट इज ओवम आर एग सेल. तो सटन एंड बावेरी ने बताया कि हेरिडिटरी कैरेक्टर मस्ट बी कैरीड by sperm and ovum because sperm and ovum are the linked between one generation to another generation. आप अच्छी तरीके से जानते हैं बच्चों हमारी body diploid है 2n और एक समय सीमा के बाद हमारे अंदर gametogenesis होता है और gametogenesis में हम haploid gametes का formation करते हैं. males के अंदर spermatogenesis होता है और जिससे haploid sperm बनता है containing 23 chromosome only and that is haploid. और फीमेल्स के अंदर ओजिनेसिस का प्रोसेस होता है और ओवम का निर्माण होता है कंटेनिंग 23 क्रोमोसोम्स एंड ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन स्पर्म एंड ओवम कंबाइंस टू फॉर्म 46 क्रोमोसोम्स व्हिच इज सो कॉल्ड एज 23 पेयर्स बिकॉज़ 23 फ्रॉम स्पर्म एंड 23 फ्रॉम ओवम आर एक सेल. दैट्स व्हाई स्पर्म एंड ओवम्स आर कंसीडर्ड एज द कलेक्टिव लिंक between one generation to another. So children, Sutton and Bavery in 1902 they united the knowledge of chromosomal segregation with the Mendelian principle and proposed chromosomal theory of inheritance. So देखते हैं हम लोग इन्होंने chromosomal theory of inheritance में क्या बातें बताई.
children according to chromosomal theory of inheritance, which was proposed by Sutton and Bowery, the hereditary character, ध्यान दीजिएगा, the hereditary characters must be carried by sperm and ovum. Ovum means egg cell. ध्यान दीजिएगा. The hereditary character must be carried by sperm and ovum. जो hereditary character है वो sperm and ovum के द्वारा carry किया जाएगा because sperm and ovum are the connective link between one generation to another जनरेशन. ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहां पर क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस प्रपोज्ड बाय सटन एंड बावेरी इन 1902 दे यूनाइटेड द नॉलेज ऑफ क्रोमोसोमल सेग्रीगेशन अलोंग विद मेंडेलियन प्रिंसिपल एंड प्रपोज्ड क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी द हेरिडिटरी कैरेक्टर्स मस्ट बी कैरीड बाय स्पर्म एंड ओवम. हेरिडिटरी कैरेक्टर स्पर्म और ओवम के द्वारा या एक सेल के द्वारा कैरीड होना चाहिए बिकॉज sperm and ovum are the connective link between one generation to another generation. क्योंकि sperm और ovum वह connective link है जो informations को, या चूंकि information जब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा रही है तो वहां पर gametes के through ही जा रहा है. That's why the hereditary characters are must be carried by sperm and ovum because they are the connective link between one generation to another. This one is the main thing of chromosomal theory of inheritance. Secondly, children, Sutton and Bowery says chromosomes always exist in pair, just like alleles of genes. जब हम लोग बच्चों मेंडेलियन प्रिंसिपल पढ़ रहे थे तो हम लोगों ने देखा कि एलील्स हमेशा पेयर में होते हैं. एलील्स आर ऑलवेज इन पेयर. जीन्स के जो एलील्स हैं, अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स, वो हमेशा पेयर में होते हैं. तो यहाँ पर सटन और बावेरी ने बताया कि क्रोमोसोम्स आर ऑलवेज एग्जिस्टिंग इन पेयर जस्ट लाइक एलील ऑफ जीन्स. दिस वन इज द सेकेंड पॉइंट ऑफ क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दैट क्रोमोसोम्स always occurs in pair like alleles of genes in Mendelian principle. Mendelian principle में, Mendelism में जिस तरीके से genes के alleles हमेशा pair में रहते थे, हम लोग हमेशा बोलते थे capital A homozygous dominant allele, capital A small a heterozygous dominant allele, small a homozygous recessive allele. तो जिस तरीके से मेंडेलिज्म में हम लोगों ने देखा कि एलील्स आर ऑलवेज एग्जिस्टिंग इन पेयर, ठीक उसी तरीके से क्रोमोसोम्स आर ऑलवेज एग्जिस्टिंग इन पेयर. सटन एंड बावेरी सेज दैट क्रोमोसोम्स ऑलवेज अकर इन पेयर जस्ट लाइक द एलील्स ऑफ अ जीन्स एंड टू एलील्स ऑफ अ पर्टिकुलर जीन्स आर सिचुएटेड ऑन द होमोलॉगस साइट ऑफ होमोलॉगस chromosomes. Listen very carefully. Sutton and Bowery says that two alleles of a particular genes are located on the homologous site of homologous chromosomes. That's why homologous chromosomes are said to be as samjat chromosome, saman jati wale. इसीलिए उनको समान जाति वाला कहा जाता है क्योंकि homologous sites पे alleles होते हैं जो कि same genes के होते हैं बच्चों. तो यह है chromosomal theory of inheritance जिसमें सटन एंड बावेरी ने क्रोमोसोम्स के बिहेवियर को जीन्स के बिहेवियर के इक्विवेलेंट बताया और कहा कि क्रोमोसोम्स का जो सेग्रीगेशन होता है वो ठीक उसी तरीके से होता है जिस तरीके से जीन्स का सेग्रीगेशन होता है और क्रोमोसोम्स और जीन्स हमेशा पेयर्स में होते हैं. और चूंकि स्पर्म एंड ओवम, ध्यान दीजिएगा,
अगर हम लोग ह्यूमन बीइंग की बात करें तो स्पर्म कंटेनिंग 23 क्रोमोसोम्स एंड ओबम कंटेनिंग 23 क्रोमोसोम्स. तो क्रोमोसोम्स आर जस्ट कंप्राइज्ड बाय गैमेट्स स्पर्म एंड ओबम. इट मींस कि हेरिडिटरी कैरेक्टर मस्ट बी कैरीड बाय गैमेट्स बिकॉज़ गैमेट्स आर द इंटरकनेक्टिव लिंक बिटवीन टू जनरेशन. एक जनरेशन से दूसरा जनरेशन तभी बन पाता है जब गैमेटोजेनेसिस होगा. गैमेट बनाएंगे मेल और फीमेल दोनों ही और देन गैमेट्स का फ्यूजन होगा. फ्यूजन दैट इज फर्टिलाइजेशन और तभी जाके दूसरा जनरेशन आएगा जो कि 2n होगा दैट इज डिप्लॉयड. और फिर से गैमेटोजेनेसिस होगा दैट इज हैप्लॉयड n बनेगा और 2n मिलके फिर से 2n बनाएंगे. तो चाहे प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो बच्चों हमेशा हमारी मेन बॉडी जो है वो डिप्लॉयड होती है 2n और गैमेटोजेनेसिस के दौरान मेल और फीमेल दोनों ही गैमेट्स प्रोड्यूस करते हैं which are haploid in nature and containing one set of chromosomes. और दोनों gametes का जब fusion होता है तब diploid set of chromosome बनता है that is well known as zygote. So children, अगर हमें बताना होगा chromosomal theory of inheritance तो हम बताएंगे chromosomal theory of inheritance was proposed by Sutton and Bhaweri. ध्यान दीजिएगा Sutton and Bhaweri in 1902 they united the knowledge of chromosomal segregation along with the Mendelian principle. उन्होंने क्रोमोसोमल सेग्रीगेशन के नॉलेज को मेंडेलियन प्रिंसिपल के साथ में जोड़ दिया और प्रपोज किया क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. अकॉर्डिंग टू सटन एंड बावेरी द हेरिडिटरी कैरेक्टर्स मस्ट बी कैरीड बाय स्पर्म एंड ओबम बिकॉज स्पर्म एंड ओबम आर द कनेक्टिव लिंक बिटवीन वन जनरेशन टू अनदर एंड क्रोमोसोम्स ऑलवेज अकर्स इन पेयर just like the alleles of genes and both the alleles are found on the homologous side of homologous chromosomes and the behavior of chromosomes is equivalent to behavior of genes. This one is the chromosomal theory of inheritance. Okay children, now we shall discuss about linkage and recombination. Firstly come to linkage. लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन. ओके चिल्ड्रन, दिस वन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन. सो प्लीज सी वेरी केयरफुली लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल जस्ट इलेबोरेट एन एक्सपेरिमेंट व्हिच हैज नॉट बीन गिवन इन एनसीईआरटी. वो एनसीईआरटी में नहीं दिया है लेकिन वह एक्सपेरिमेंट बताए बिना आपको लीकेज और रिकॉम्बिनेशन ज्यादा अच्छे से नहीं समझ में आएगा. दैट्स व्हाई फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम टेलिंग द एक्सपेरिमेंट ऑफ लीकेज परफॉर्म्ड बाय बेटसन एंड पनेट. ध्यान से नाम सुनिएगा बच्चों, बेटसन एंड पनेट. बेटसन एंड पनेट. बेटसन एंड पनेट परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट ऑफ लीकेज इन 1905. पनेट का नाम तो आपने पहले भी सुना है बच्चों, पनेट चार्ट या पनेट स्क्वायर बनाते हैं हम लोग. जब मेंडेलिज्म पढ़ रहे थे तब भी हम लोगों ने पनेट स्क्वायर बनाया था लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के दौरान. लेकिन बेटसन, बेटसन वेल नोन एज फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स. सो मेनी टाइम्स इट हैज बीन आस्क्ड इन नीट एग्जाम इन मेडिकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दैट हु इज नोन एज फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स. तो बेटसन को फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स कहा जाता है, जानते रहे आप. बेटसन और पनेट ने 1905 में एक प्लांट लिया लेथाइरस ओडोरेटस. ध्यान से देखिएगा लेथाइरस ओडोरेटस. लेथाइरस ओडोरेटस आल्सो बिलोंगिंग टू फैमिली फेबेसी द सेम फैमिली ऑफ गार्डन पी एंड लेथाइरस ओडोरेटस कॉमनली नोन एज खेजरी या खेजारी. खेजरी या खेजारी, ये खेजरी या खेजारी बिहार और बंगाल जैसे हमारे कुछ राज्यों में खेजरी या खेजारी की खेती की जाती है इनको भेड़ और बकरियों को खिलाने के लिए. खेजरी या खेजारी दैट इज लेथाइरस ओडोरेटस. ध्यान से इस प्रयोग को समझिएगा बच्चों, बेटसन और पनेट ने एक डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाया. लेथाइरस ओडोरेटस के प्लांट में एक डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाया. इन्होंने लॉन्ग पॉलन एंड पर्पल फ्लावर माने प्लांट का क्रॉस कराया
स्मॉल फ्लावर एंड व्हाइट फ्लावर वाले पौधे से. बहुत ध्यान से समझिएगा. दिस वन इज डाइहाइब्रिड क्लास. We have already discussed about the monohybrid and dihybrid class, that the cross between two plants having two pairs of opposite characters are well known as dihybrid class. So, यहाँ पर हम देख रहे हैं दो pair of opposite character है. Capital L, capital L, long. Capital B, purple. And small L, small. And small P for white color flower. Then after this dihybrid class, in upon generation, according to law of dominance, long suppresses the small and purple suppresses the white. In this way, hybrid long pollen and purple flower was obtained in F1 generation. Okay, children, yahan tak to sab kuch theek hai. According to law of dominance, we know very well that in F1 generation, dominant character suppresses the recessive one. Dominant character recessive character ko suppress kar dete, isliye yah ratio mila. But when F1 प्रोजनी और इंटरक्रॉस, जब F1 प्रोजनी को इंटरक्रॉस कराया गया, तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं, अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असाइनमेंट, व्हेन मेंडल मेड क्रॉस बिटवीन F1 प्रोजनी, देन व्हाट हैपेंड इन F2 जनरेशन, द कैरेक्टर्स द ट्रेट्स वर इंडिपेंडेंटली असाइनड इनटू अ फिक्स्ड रेशियो ऑफ 9:3:3:1. ध्यान दीजिएगा, 9:3:3:1. लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ बच्चों. ऑन द प्लेस ऑफ 9:3:3:1 रेशियो नहीं मिला. एंड इन स्पाइट ऑफ इट दे गॉट बेटसन एंड पॉलेट गॉट द रेशियो ऑफ 9:7. ध्यान से समझिए. व्हेन बेटसन एंड पॉलेट मेड द डाइहाइब्रिड क्रॉस between two plants of Lithyrus odoratus, that is khijadi, having flowers long pollen and purple flower and small pollen and white flower, and then in F1 generation to hybrid dominant characters were appeared. But when F1 progeny were intercrossed, then in F2 generation the characters were not independently assorted into the fixed ratio of 9:3:3:1. On the place of this, the ratio was found 9:7. 9 तो है और बाकी 3:3:1 आपस में लिंक्ड हो गए एक साथ में, ये 7 दिखाई दे रहा है. But Bateson and Punnett could not explain the reason behind this. They just performed this experiment. Okay, student, they just performed this experiment and found that on the place of 9:3:3:1, according to Mendel, they got the ratio 9:7. Okay, now come to the observe the another experiment performed by T.H. Morgan on Drosophila melanogaster. Students, at the same time, when Bateson and Punnett was performing the dihybrid cross between two plants of Lithyrus odoratus, as you have seen earlier, Bateson and Punnett performed the dihybrid cross between Drosophila melanogaster, yellow-bodied and white-eyed female with brown-bodied and red-eyed male. ध्यान दीजिएगा जरा. Yellow-bodied, white-eyed female with brown-bodied, red-eyed male. This is also the dihybrid class. देख रहे हैं आप? Yellow-bodied, white-eyed, and here brown-bodied and red-eyed. और जब इनमें येलो बॉडीड व्हाइट आइड वाले फीमेल ड्रोसोफिला का क्रॉस येलो ब्राउन बॉडीड रेड आइड वाले मेल ड्रोसोफिला के साथ में कराया गया, तो F1 जनरेशन में तो यहाँ पर येलो ने ब्राउन को और व्हाइट ने रेड को सप्रेस किया हुआ है बच्चों, इसलिए F1 जनरेशन में तो हाइब्रिड डोमिनेंट कैरेक्टर्स मिले. अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ डोमिनेंस, जैसा कि आपने देखा था बेटसन और पॉलेट ने भी जब हाइब्रिड क्रॉस कराया, तब वहां पर भी लॉन्ग पॉलन और पर्पल कलर का फ्लावर ही F1 जनरेशन में मिला, क्योंकि लॉन्ग ने स्मॉल को और पर्पल ने व्हाइट को सप्रेस किए हुए था अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ डोमिनेंस. बट हियर व्हाट हैपेंस इन F2 जनरेशन,
When T.H. Margan met the intergrass between two such kind of a full progeny in a two generation on the place of 9:3:3:1, he did not got the ratio of 9:3:3:1. He just got the ratio of 9:3:4. 9:3:4. 9 भी है, 3 भी है, और बाद वाले 3 और 1 recombine होके 4 बना लिए. Here children, T.H. Margan explained all the things. T.H. Margan ने linkage और crossing over दोनों को समझाया. T.H. Margan ने बताया कि Jackson और Pollard वाले experiment में, Lathyrus odoratus वाले experiment में, T.H. Margan ने बताया कि there are certain genes present on the chromosomes which are tightly linked with each other. ध्यान दीजिएगा. There are certain genes present on the chromosomes which are tightly linked with each other and do not independently assort. That's why Batson and Pollard got the ratio of 9:7. इसीलिए Batson और Pollard को जो ratio मिला 9:7 का मिला, that is the example of linkage. इस phenomena को क्या कहा T.H. Margan ने? Linkage. And according to T.H. Margan, there are certain genes present on the chromosomes which are tightly linked with each other and do not assort independently. That's why Batson and Pollard got the ratio of 9:7. Whereas there are certain genes present on the chromosomes which are loosely held, and that's why after independent recombination they recombine here. You are seeing here, after independent assortment they recombine here, and that's why they got the ratio. T.H. Margan got the ratio of 9:3:4, and this phenomena is termed as recombination. एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ. T.H. Margan said that there are certain genes present on the chromosomes which are tightly linked with each other and do not assort independently. That's why Batson and Pollard got the ratio of 9:7 in a generation. And there are certain genes present on the chromosomes which are loosely held with each other. That's why after independent assortment they recombine. वे आपस में दोबारा से रिकम्बाइन हो जाते हैं और 9:3:3:1 की जगह पर या 3 और 1 कंबाइन हो गए और इसलिए रेशियो मिला 9:3:4, एंड दिस प्रोसेस इज वेल नोन एज रिकम्बिनेशन. इन दिस वे चिल्ड्रन वी हैव फिनिश्ड चैप्टर नंबर 5, दैट इज प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन. वी हैव डिस्कस्ड अ लॉट ऑफ लॉज रिलेटेड टू जेनेटिक्स, मेंडल्स लॉ, अनदर लॉज सपोर्टिंग जेनेटिक्स, अपोजिंग मेंडल्स लॉ, and then genes, alleles, mutation, so many kind of mutation, chromosomal and gene mutation, certain disorders related to mutation, and then we have discussed the sex linked disease, hemophilia, color blindness, and chromosomal theory of inheritance, and finally we covered the linkage and crossing over. So prepare these things children, and in the next class we shall start the next chapter, molecular basis of inheritance. Okay, which is based on the molecular part, that is biomolecules, DNA and RNA. So in the next class we shall start molecular basis of inheritance. Thank you very much.